हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका वेलकम है। रहस्य और खोज के सिलसिले से आज मैं फिर एक ऐसी जगह पर आया हूँ जहाँ लोग जाना मुनासिब नहीं समझते हैं। दोस्तों, ये जंगलों के बीच का वो स्थान है जहाँ वीरानियाँ हैं और यहाँ पर कुछ ऐसे भी स्थान है। ये लोगों का कहना है कि ये जगह बहुत ही हंटेड जगह है। दोस्तों, मैं आपको उस जगह की तरफ लिए चलता हूँ। वो क्या राज है और उसका क्या किस्सा है, मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए मेरे साथ। दोस्तों, धीरे धीरे हम उस हॉन्टेड हाउस की तरफ जाते हुए, यहाँ आप देख रहे हैं ये तमाम जंगली पेड़ और इनकी लताएं। ये देखिए दोस्तों, ये बड़ा ही डरावना मंजर है। यहाँ लोग जाने से भी डरते हैं। ये वो हॉन्टेड हाउस है। इसके बारे में लोगों ने कहा है कि यहाँ लोग जाने से डरते हैं। तो हमारी कोशिश रहती है कि हम उस स्थान की ओर जरूर जाते हैं जहाँ लोग जाने से डरते हैं। दोस्तों, ये तमाम तरह से जर्जर हालत में बना हुआ हॉन्टेड हाउस, इसके दरवाजे खिड़कियाँ सब गायब हैं और ऐसा लगता है कि यहाँ बरसों से कोई आया नहीं। से चीखने की आवाज़ें सुनाई देती हैं। दोस्तों, हमारी कोशिश रहती है कि हम उस जगह जरूर जाते हैं जहाँ लोग जाते नहीं हैं। ये टूटे हुए गेट, उनकी सवाल भी गायब हैं और यहाँ जंगला और चौखट सभी उखड़े हुए हैं। ये जंगलों के बीच में बना हुआ हॉन्टेड हाउस जो कुछ यही कहता है कि कोई तो है जो यहाँ हमें आने से रोकता है। हॉन्टेड हाउस, डरावना घर, और इस डरावने घर में लोग जाना तो दूर, इसके पास भी नहीं जाते हैं। लेकिन हमारी कोशिश है कि हम यहाँ पर आपको उस हॉन्टेड हाउस के बारे में जानकारी दें। दोस्तों, वीडियो की पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो का पार्ट 2 भी ज़रूर देखें। तो इन्हीं शब्दों के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।